नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस की रिपोर्ट के मुताबिक देश में दिल की बीमारियां बहुत तेजी से बढ़ी हैं। पिछले 7 साल में दिल के मरीज करीब 3 गुना बढ़ गए हैं। 15 से 29 साल के युवा भी इसकी चपेट में आ रहे हैं। स्वामी जी, युवाओं में हार्ट कमजोर होने की पहले तो वजह क्या है? क्या कम मूवमेंट होना, तनाव ज्यादा लेना, फिर खान पान गलत होना और खराब सांस का पैटर्न भी? सांस लेने का सही पैटर्न क्या है स्वामी जी, ये भी बताएं। सिंथेटिक फूड, सिंथेटिक न्यूट्रास्यूटिकल, विटामिन, प्रोटीन पाउडर बहुत खाते बच्चे। फिर चारों ओर से पॉल्यूशन, रेडिएशन तो बहुत ज़्यादा, मोबाइल और अलग अलग प्रकार की ये जो अलग डिजिटल मीडिया, उसका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा हो रहा है। जिंदगी का कोई ठिकाना नहीं, न सोने का ठिकाना, न जागने का ठिकाना, न एक्सरसाइज का ठिकाना। तो अव्यवस्थित जीवन शैली, अनहेल्दी लाइफस्टाइल, और फिर लेस फिजिकल एक्टिविटी कम करते हैं और बहुत तरह का स्ट्रेस पाल के रखते हैं। इतने बोझल से होकर के मैं कहता हूँ, बोध और शोध के साथ जियो, दृष्टि और दक्षता के साथ जियो। ये दृष्टि, दक्षता, बोध, शोध, परख, दृष्टि तो रही नहीं। शिक्षा, दीक्षा, शिक्षा, संस्कार, ये तो सब गड्ढमड्ढ हो गए। और फिर बच्चों के दिल, दिमाग और पूरे जीवन में ही तो बहुत बड़ा हादसा सा हो रहा है। किसी को भी ब्रेन स्ट्रोक आ रहा है, हार्ट अटैक आ रहा है, छोटे छोटे बच्चों को भी बीपी बढ़ रहा है, शुगर बढ़ रहा है, कोलेस्ट्रोल बढ़ रहा है, वेट तो भी यहाँ बढ़ रहा है। अब उसके लिए वेट घटाने के लिए रोज हम सिद्धकोण आसन, चक्की आसन बताते हैं, रोज जो है। फिर उसके लिए मेदो हर वेट को बताते हैं, जो थोड़े नखरेबाजी नहीं करते उनको गोधन अर्घ भी पिला देते हैं, भीतर तक की पूरी धुलाई कर देते हैं। तो फिर भी किसी का स्ट्रेस ज़्यादा बढ़ा हुआ तो मेदावटी ले लें, बीपी बढ़ जाए तो थोड़ी दिन मुक्तावटी ले लें, शुगर बढ़ जाए तो मदनाश्री मधुग्रिट ले लें, लीवर गड़बड़ा जाए, लीवर पर बहुत ओवरलोड हो रहा है, चॉकलेट चाहे और अलग अलग प्रकार की जंक फूड खा खा करके, और लोगों का लीवर बैठ गया है, लीवर के लिए लिवोग्रिट, किडनी के लिए रीनोग्रिट, और इम्यूनिटी बहुत कम हो गई पता नहीं बच्चों की आजकल। तो इम्यूनोग्रिट पाउडर बटिया, इम्यूनोग्रिट गोल्ड दे देते हैं। तो ये सब चीज़ें करेंगे तो भारत का यूथ जो है वो शक्ति से ओतप्रोत रहेगा। इसलिए अपने अपने अभ्यास एक अनुष्ठान की तरह ये करना, और हाँ जो है फिर ज़्यादा न कर पाए तो प्राणायाम तो सब कर सकते हैं ना, ये तो करना ही पड़ेगा। तो यूथ को दोबारा से गेम्स, कंप्यूटर गेम नहीं, रियल गेम, स्पोर्ट्स, रनिंग, दौड़ना, सुबह सुबह हम भी दौड़ते हैं। अरे हम साधु सन्यासी होकर के दौड़ते हैं, रनिंग करते हैं। और ये सुबह सुबह बच्चे पड़े रहते हैं और फिर ऐसे ही मतलब अनमने से होकर के उठते हैं और आलस्य प्रमाद में आंखें मसलते मसलते बाथरूम में जाते हैं। लैट्रिन भी ठीक से होती नहीं है, न भूख ठीक से लगती, न टॉयलेट ठीक से होता। मतलब कैसी एक ऐसी असमंजस से किसी जिंदगी, बोझिल सी जिंदगी। अरे जिंदगी को खुशियों के साथ जियो।